और हाय फ्रेंड, मैं आपको बताने वाला हूँ फ्लाइंग जीपीएस के बारे में। पोकेमॉन गो के हैक कैसे कर सकते। आपको जाना है प्ले स्टोर में और लिखना है फेक जीपीएस। ऊपर ही आ जाएगा ये रहा। इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इसको इंस्टॉल हो जाए तब तक अब मैं दूसरा आपको बताऊँ सेटिंग के बारे में। सेटिंग में जाने के बाद इधर आना है। सेटिंग में आ गए, इधर ही जाना है। ऑन करना है अबाउट सेटिंग को। इधर इंस्टॉल हो गया है फ्लाइंग जीपीएस। इधर जाके ये दबाना ऊपर वाला, ये फ्लाइंग जीपीएस लोड हो गया। फिर एक बार वापस सेटिंग में जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद फ़ोन मैनेजर में जाना है। फिर इधर बेल इधर दबाना है 5-6 बार टैप करना है। फिर एंड्रॉयड को दबाना है। हो गया। फिर आप फ्लाइंग जीपीएस चालू करेंगे। हो गया। फिर फ्लाइंग जीपीएस ओपन करना है। ये मेरा लोकेशन दिखा रहा है, कुछ भी नहीं है इधर। फिर आपको दूसरी लोकेशन पे जाना है। इसको स्लोली छोटा कीजिए। मैं जाने वाला हूँ न्यूयॉर्क। इधर ऐसे छोटे कीजिए और आगे जाइए। अच्छे पोकेमोन आते हैं न्यूयॉर्क सिटी में। स्लोली आ गए न्यूयॉर्क। ऐसे ही करते रहना है। आ गया न्यूयॉर्क सिटी। एक टैप किया इधर, फिर ये दिखा रहा सिंबल, उधर टैप करना एक बार। फिर एक पहले ऊपर वाला दबाएगा एक बार, रूट लोकेशन। हो गया। अब पोकेमोन चालू करेंगे। ये देख सकते हैं आप, आए खेलने के लिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। लोडिंग हो रहा है। हो रहा है।
हो रहा है। ओके करना है। देख रहे आ गया लिनक्स सिटी का लोकेशन। लोडिंग होने में टाइम लगता है। देख सकते। न्यूयॉर्क सिटी